तो नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है एक और वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग विनोद नाम का रिंगटोन बना सकते हो। जी हाँ गाइस, विनोद नाम का आप लोग रिंगटोन बना सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। किसी वेबसाइट का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को क्या करना है मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो चलिए स्क्रीन पर चल कर दिखाता हूँ कैसे आप लोग विनोद नाम का रिंगटोन बना सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है और वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूं कैसे आप लोग विनोद नाम का रिंगटोन बना सकते हो। जी अगर इस विनोद नाम का रिंगटोन बना सकते हो, भी बिना किसी पैसा पे किए और एकदम बिल्कुल सही सा रिंगटोन। जी अगर इस पर आप लोग उसमें प्रेस करना है कि वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर 3 स्टेप दिख रहे हैं। इंटरव्यू नेम, चॉइस द टेक्स्ट मैसेज एंड 3 स्टेप है सेलेक्ट द म्यूजिक। तो मैं यहाँ पर अब सबसे पहले अपना नाम लिख देता हूँ, विनोद आई यू हैव कॉल के मैं प्लीज पिकअप द कॉल। और यहाँ पर मैं फोन बेल कर दूंगा, मेक रिंगटोन पे क्लिक करूंगा। उसके बाद आप लोगों के पास कुछ इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपका रिंगटोन बन रहा है। बन जाने के बाद कुछ ऐसा आएगा, आप लोगों को मैं प्ले करके सुना देता हूँ कि कैसा बनकर आया है। Vinod, please pick up the call. तो कुछ ऐसे बनकर आया। आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, यहाँ पर आईफोन, और यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हो। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर चेंज करना है तो यू हैव कॉल, और यहाँ पर थीम म्यूजिक में लगा देता हूँ और मेक रिंगटोन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद जैसा आ जाएगा फिर से, और यहाँ पर प्ले कर देता हूँ मैं फिर से। Vinod, you have a call. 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 तो कुछ ऐसा बनकर आया आप लोगों का रिंगटोन। तो आप चाहे तो यहाँ से कोई सा भी चेंज कर सकते हो, और यहाँ से भी। तो मेरा छोटा सा वीडियो पसंद आया लाइक तो कुछ नहीं तो सब्सक्राइब कर दो। मिलते अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय। तो आप लोगों ने स्क्रीन पर देखा कि कैसे विनोद नाम का रिंगटोन बना सकते हैं। तो मेरा छोटा सा वीडियो पसंद आया लाइक तो को चैनल पर तो सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।